بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله تعالى قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ جل شانہ دی ذاتی اقدس و اطہر و اعلی اور بالا واسطے درود و سلام آقا کائنات سید الاولین والآخرین امام کائنات امام المرسلین امام المجاہدین سیدنا و مرشدنا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذاتی اقدس و اطہر و اعلی اور بالا واسطے معزز سامعین محترم پچھلے خطبہ جمعۃ المبارک دے اندر چاڑے صاحب نے قرآن پاک دے بڑے مشہور اور معروف قصے وچوں پہلا قصہ تا
ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪਹਿਲਾ ਹਿੱਸਾ ਕਿੱਸਾ ਯੂਸਫ ਦਾ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ। ਅੱਜ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਸੇ ਹੀ ਮੌਜੂਦੀ ਮੁਨਾਸਬਤ ਨਾਲ ਹੀ ਗੁਫਤਗੂ ਹੋਏਗੀ। ਪਿਛਲੇ ਜੁਮਾ ਅੰਦਰ ਸੈਯਦਨਾ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਖਾਬ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸੈਯਦਨਾ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾਵਾਂ ਮਾਰਿਆ ਔਰ ਜ਼ੁਲਮ ਸਿਤਮ ਕੀਤਾ ਔਰ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਕੂਵੇਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਲਾਨੰਗ ਦੇ ਤਹਿਤ ਫੈਂਕ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਵਾਪਸ ਬਾਬਾ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਅੱਬਾ ਜਾਨ, ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਟੇ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਬੇੜੀਆ ਖਾ ਗਿਆ ਔਰ ਅਸੀਂ ਭਜੇ ਜਾਂਦੇ ਬੇੜੀਏ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਕੁਰਤਾ ਖੋਇਆ ਹੈ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਬੂਤ ਹੈ ਕਿ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਬੇੜੀਆ ਖਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੈਯਦਨਾ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੂਵੇ ਅੰਦਰ ਚੁੰਕੇ ਪਹਿਲੇ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਔਰ ਅਗਾਏ ਬਗਾਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਭਾਈ ਇਹ ਨਾ ਹੋਏ ਕਿਤੇ ਨਿਕਲ ਕੇ ਬਾਬਾ ਕੋਲ ਵਾਪਸ ਨਾ ਆ ਜਾ। ਇੱਥੋਂ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੀ। ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਮੈਂ ਜੋ ਕੁਛ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਅੱਲਾ ਪਹਿਲੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਅਮਲ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਮੇਰੀ ਔਰ ਤੁਸਾਂ ਦੇ ਪਿਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਆਏ, ਦਰੂਦ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ, ਪਿਆਰ ਨਾਲ, ਅਦਬ ਨਾਲ, ਜ਼ੌਕ ਨਾਲ, ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਅਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਪੜ੍ਹਨ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ فرمایا قال بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅੱਲਾਹ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਯਾਕੂਬ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਨੂੰ ਸੈਯਦਨਾ ਯਾਕੂਬ ਦੇ ਬੇਟਿਆਂ ਨੇ ਆ ਕਰਕੇ ਖਬਰਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਬਾਬਾ ਸਾਡੇ ਬੇਟੇ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਬੇੜੀਆ ਖਾ ਗਿਆ। ਬਾਬਾ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਖਦਸ਼ਾ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਂਝੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅਤੇ ਸੈਯਦਨਾ ਯਾਕੂਬ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਐ ਮੇਰੇ ਬੇਟਿਓ, ਐ ਮੇਰਿਓ ਬੇਟਿਓ, ਜ਼ਰਾ ਲਿਆਓ ਨਾ ਕਮੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬਤੌਰੇ ਦਲੀਲੇ, ਉਹ ਕਮੀਜ਼ 'ਤੇ ਵਿਖਾਓ ਮੈਨੂੰ, ਉਹ ਕੁਰਤਾ 'ਤੇ ਵਿਖਾਓ ਮੈਨੂੰ, ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਭੇੜੀਏ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਦੰਦ ਮਾਰੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਜਦੋਂ ਕਮੀਜ਼ ਲਿਆ ਕਰਕੇ ਬਾਬਾ ਯਾਕੂਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ। ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਵਜਾ
अला कमीसी बिदमिन कज़िबिन, फरमाया उस कमीज नो झूठा खून लगा के, झूठा खून लगा करके अल्लाह दे नबी याकूब को ला गए, अल्लाह दे नबी याकूब दे बेटे ते आ करके कहिंदे ने बाबा साढ़े बाई नू बेड़िया खा गया। अल्लाह को अकबर, याकूब अलैहिस्सलाम ने जदों कुर्ता खोलिया ते खोल करके वेखिया ते वेख करके समझ गए कि मेरे बेटे नू बगियाड़ा नहीं खादा, ए इन्हां दी कोई चाल लगदी है। अल्लाह को अकबर, अल्लाह सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम कहिंदे ने ऐ मेरे बेटे ओ कमीज दाते एक बटन भी नहीं टूटिया, कमीज नू ते कोई नुकसान नहीं होया, ते मेरा यूसुफ सारा ही बगियाड़ खा गया। अल्लाह अकबर, अल्लाह बेटे मैनू तुहाडे अंदर कोई चाल लगदी है, तुसी कोई चाल चलिए। लेकिन बाबा याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटियां नाल लड़दे नहीं, उन्हां नू तानू दशनी दा निशाना नहीं बनांदे, बुरा भला नहीं कहिंदे, बल्कि की कहिंदे ने काला बल सवालत लगुम अनफुसुकुम अमरा। अल्लाह अकबर, फरमाया फसबर जमील। अल्लाह दे नबी याकूब अलैहिस्सलाम कहिंदे ने ऐ मेरे बेटियो ऐ जड़ा तुसी कम कीता है एदे ते मैं अल्लाह दी मदद चाहना वा, अल्लाह कोलो सबर करना, मैनू तुहाडे मामले अंदर कोई संजीदगी नहीं लगती, कोई तुहाडे मामले अंदर सच्चाई नहीं लगती, लेकिन मैं ते सबर ही कर सकना वा। वल्लाहुल मुस्तआन, वल्लाहुल मुस्तआन अला मा तसिफून। अल्लाह दे नबी याकूब फरमांदे ने मैं अल्लाह कोलो मदद मांगना इस मामले अंदर। अल्लाह अकबर, अल्लाह खदरा ते जीवा कर सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम नू उधर ना कुएं अंदर फेंक दिते, इधर बाबे नाल करके गल्लां करी जांदे ने, बाबा नू मुतमिन कर रहे ने। अल्लाह अकबर, अल्लाह ते सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह अगे रिक्वेस्टां रखनियां शुरू कर दितियां, अल्लाह मेरे बेटे दियां हिफाजतां कर सकना ते मालिका तू ही कर सकना। अल्लाह अकबर, अल्लाह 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 सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम इधर कुएं अंदर बैने ते जेड़े भाई ने ना रोजाना जाते ने जंगल अंदर बकरियां चराने वास्ते ते रोज रोज ही जा करके वेखते ने इस कुएं दे विचों किते यूसुफ नूं कोई बाहर ते नहीं कढ़न लगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह ए ना होए के यूसुफ अलैहिस्सलाम कुबे विचों निकल करके ते कल्ले घर अंदर आ जान, साडा सारा प्लान जड़ा ओ जना मट्टी दे अंदर मिल जाए। अल्लाह अकबर, अल्लाह दे बंदे जड़े बाबा हजरत यूसुफ दे बाई ने ये जनाब रोजाना चक्कर लगाते ने ते वेखते ने गुमे अंदर। अल्लाह अकबर, अल्लाह के यूसुफ है कि नहीं, यूसुफ निकलते नहीं गया। अल्लाह अकबर, तीन दिन हजरत यूसुफ ने सलाम कुएं दे अंदर रहने ते अल्लाह दा कुरान बयान कर दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत कहिंदे ने जदों इन्हां यूसुफ ने सलाम नू कुएं दे अंदर सुटिया ना इन्हां दे भाइयां ने अल्लाह ने फौरन जिब्रील नू हुक्म दिता, जिब्रील जा चला जा, जा करके मेरे यूसुफ दे कुएं च गिरन तो पहले जा करके अपनी रहमत दे पर बिछा दे कुएं अंदर, यूसुफ नू सट ना लग जाए, यूसुफ नू चोट ना आ जाए। और अल्लाह पाक ने वही की यूसुफ अलैहि सलाम वल, फरमाया वाओहैना इलैही वाओहैना इलैही लतुनब्बिअन्नहुम बिअम्रिहिम हाजा वहुम ला यशऊरून। अल्लाह अकबर, अल्लाह कहिंदे ने यूसुफ
परेशान नहीं होना, गम ज़दा नहीं होना, टेंशन नहीं लेनी। लतु नब्बे अन्ना हुम दा माने ऐ यूसुफ, अलबत्ता तू जरूर जरूर इन्हां नू खबर देगा इस मामले दी। अल्लाह अकबर, अल्लाह किड़े मामले दी जेड़ा कुछ इन्हां तुहाडे नाल कीता। अल्लाह अकबर, ते यूसुफ उदों ये जानदे नहीं होणगे, उदों इन्हां नू इलम नहीं होएगा। अल्लाह कहिंदे ने यूसुफ, ऐ यूसुफ परेशान नहीं होना, गम ज़दा नहीं होना, टेंशन नहीं लेनी। ये जिवें तुहानू कुवे दे अंदर सुट रहे ने, ये तुहानू कुवे अंदर सुटदे पए ने। मैं रब तेरियां शाना उचियां कर दियांगा। ऐ यूसुफ परेशान नहीं होना, ये तुहानू कुवे अंदर सुट रहे ने, मैं तेनू अजीजे मिसर बना दियांगा। अल्लाह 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 अकबर अल्लाह। हजरात ते जीवाकार होंदा ओए जो अल्लाह जान, अल्लाह जानदा है। जग चाई नहीं होया करदी, रब चाई होंदी है। आ वेखे ना यूसुफ अलैहिस्सलाम नूं उहनां दे भरा कुवे अंदर सुट रहे ने हसद की वजह तो, कि यूसुफ नाल बाबा प्यार क्यों करते ने। अल्लाह अकबर अल्लाह। भरा चाहते ने यूसुफ मर जाए, बाबा दियां अखां तो दूर चला जाए, यूसुफ नू कतल कर दिता जाए। लेकिन अल्लाह जानदा है यूसुफ नू इज्जत अदा करा। अल्लाह अकबर अल्लाह। कदरा ते जीवागार अल्लाह दियां मर्दियां ही गल बाया कर दियां। अल्लाह अकबर अल्लाह। अवेखी मेरा अल्लाह जो सबब बनांदा है ना, मेरा अल्लाह जो सबब बनांदा है, अल्लाह रब्बुल इज्जत किवें सबब बनांदा है, अल्लाह किवें अपने बंदियां दियां मददां करदा है। यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं दे अंदर ने, अल्लाह अकबर जी अल्लाह कोलों दुआवां करदे ने। जिबरील ने सैयद ना यूसुफ नूं दुआवां सिखला दित्तियां, दुआ सिखला दित्ती, क्या ऐ यूसुफ अल्लाह कोलों मददां मंगणा, इस दुआ अल्लाह कोल मदा मंग। अल्लाह नू कह, अल्लाहुम्म इन्नी अस्अलुका बि इस्मिकल मकनूनी मकनूनिल मखजूनी बिया बिद बदीउस समावाति वल अर्ज। अल्लाह अकबर। या बदीउस समावाति वल अर्ज या दल जलाल वल इकराम अंतगफिर अली वत रहमनी वबना तजअल मिन अमरी। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुनिया मेरे मामले अंदर, अल्लाह मेरे मामले अंदर आसानी पैदा कर दे। अल्लाह तू पशीदा खजाने भी जानना है, अल्लाह तू जाहिर भी जानना है। अल्लाह अकबर। अल्लाह मैं तेरे कोल माफिया मांगना, अल्लाह अगर कोई गलतियां हो गई ने अल्लाह माफ कर दे। अल्लाह अकबर अल्लाह। अल्लाह पाक ने फिर किवें मदना की दियां यूसुफ अलैहिस्सलाम दियां। अल्लाह अकबर अल्लाह। अल्लाह दा कुरान बयान करदा, फरमाया वजाअत सय्यारतुल फअरसलू वारिदहुम फअदला दलवाहु काला या बुशरा हाज़ा गुलाम। अल्लाहु अकबर अल्लाह। अल्लाह बंग कुरान बयान कर दे, हजरत यूसुफ कुएं अंदर ने, तीन दिन गुजर गए ने यूसुफ अलैहिस्सलाम नूं कुएं दे अंदर। एक काफिला गुजरिया इस रस्त्यों, ये मिस्र वल जा रही है तजारती काफिला। ये चलदियाँ चलदियाँ काफिले ने इस जनाब इस जगह ते कुएं दे करीब पड़ाव डालिया। अल्लाहु अकबर। ते काफिले विच एक बंदा पानी लैन गया, कुएं वल पानी लैन गया ना। अल्लाह अकबर अल्लाह। हजरात ते जीवाकार कुएं वल पानी लैन गया, ते जो पानी लैन वास्ते ने डोल कुएं दे अंदर फेंकिया, डोल नीचे लमकाया। अल्लाह अकबर। ते हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम दौड़ करके डोल दे अंदर बैठ गए ने। दिल अंदर ख्याल आया
यूसुफ नबी देख किते मेरे बाइया नु तरस आ गया मेरे ते मैनू बाहर कढ़न लगने ना। अल्लाहु अकबर अल्लाह खदरात दे जीवा कर सैयद ना यूसुफ डोल अंदर बैठ गया। इस बंदे ने डोल खिंचना शुरू कर दिता। जो खिंचदा हैरान हुंदा जा रही है कि डोल इन्ना बदनी क्यों है, ये पानी कढ़न वाला जड़ा डोल इन्ना भारा क्यों हो गया। अल्लाह अकबर अल्लाह जो बार खिंचया ने डोल तो हजरत यूसुफ अलैहि सलाम नू वेख करके तो खुशी नाल हसन लग पिया। खुशी नाल आवाज देंदा है इंदा काफले वाले ओ काला या बुशरा हा बगुलाम, ए काफले वाले ओ एक गुलाम मिले कुएं दे विचों, बड़ा खूबसूरत गुलाम है, बड़ा हुसीन गुलाम है, ये बड़ा फायदा देगा सानू। अल्लाह अकबर अल्लाह। एक काफले वाले दौड़ते आए जो वेखिया सारे काफले वालिया ने ते वेख करके सारे कहते ये वाकई बड़ा कीमती लगता है, ये बड़ा सोहना है। अल्लाह अकबर अल्लाह। नबी वैसे ही बड़ा खूबसूरत होया कर दे, नबी अल्लाह पाक नबी नू हुसन बड़ा सोहना अता कर देने, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ते है ही बड़े सोहने सन। अल्लाह अकबर। यूसुफ नबी नू अल्लाह पाक ने पूरी दुनिया के हुसन के दो हिस्से करके अद्धे नाल पूरी दुनिया बनाई, अद्धा अल्लाह ने कल्ले यूसुफ नू अदा कर छड़िया सी। अल्लाह अकबर। इन्ने सोहने सन हजरत यूसुफ अलैहि सलाम जदों इन्हां वेखिया ना ए काफले वालिया ने ए दौड़ते आए तो वेख करके कहते ने गुलाम बड़ा कीमती है, बच्चा बड़ा आला है ते खूबसूरत बड़ा है। ये उस दौर की गल है जो औरतां मर्द बच्चे बेचिया करते सी, लोग मंडियां लगदियां सन, गुलाम खरीदे जाते सन, गुलाम बेचे जाते सन, ये उस दौर की गल है। और वो जनाब जिहड़ा काफले का सरदार है वह कह लगा ये बच्चा बड़ा फायदा देगा, क्योंकि तजारती काफले कोल बैठ गया काफले वाले। हुण सलाह करन लग पे जल्दी जल्दी तो निकल चलिए किते कोई दा मालिक ही ना आ जाए। भरा चूंके जनाब बड़ी बड़ी तवज्जो रखते सन, ख्याल रखते सन गुमे वाल कि जदों भी यूसुफ नूं कोई काफले वाले कढ लैणगे ते असीं उन्हां दे हाथ इन्हां नूं वेच देंगे ताकि दूर चले जाणगे। अल्लाह अकबर। ये दौड़ते दौड़ते भरा भी आ गया, सारे भाई भी आ गए यूसुफ अलैहि सलाम दे, कहिंदे ए जिहड़ा तुसीं गुलाम गुम्मे दे विचों कढ़िया है ये साडा भगौड़ा गुलाम है, ये साडा गुलाम है। अल्लाह अकबर। वेखो ना हसद किन्नी बुरी चीज है, हसद पाइयां दे अंदर आ गया। सके भरा नूं मां अलग है, बाप ते एक है, बाप ते एक है यकूब अलैहिस्सलाम। अल्लाह अकबर अल्लाह। एक बाप की औलाद ने ते भाई नूं कह रहे ने साडा गुलाम है, ये साडा गुलाम है भाई। हसद बड़ी बुरी चीज है। अल्लाह अकबर अल्लाह। हजरात दे मोहतरम ये दौड़ते आए ते कहिंदे ने ए साडा बगौड़ा गुलाम है, हाँ अगर तुसी लेना चाहते जे साडे कोलों खरीद लवो ना, सानू इहदियां कीमतां दे दिओ, साडे कोल मुल खरीद लो, लै जाओ तुसी ले जाना चाहते जे ना। अल्लाह अकबर अल्लाह। हजरात दे जीवा कर अल्लाह दा कुरान बयान कर दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत दा कुरान कहिंदा फरमाया वशरहु बिसमनिन बक्सिन दराहिम महदूदा। अल्लाह अकबर। इन्हां यूसुफ अलैहि सलाम दे भाइयां ने चांद खोटे सिक्कियां दी बदंदर अपने भाई नू बेच दिता, इस काफले दे खतों फरोख्त कर दिता। अल्लाह अकबर अल्लाह। ते काफले वालियां नू कहिंदे ने ए काफले वालियो ए बड़ा तेज जे ए बड़ा
बड़ा चातर जे ए मुंह तो मासूम लग दे तुहानू धोखा दे के नस ना जाएगी जे इनू बेड़ियां लगा लो इनू संगल मार लो इनू बन लो कस के अपनी जना पूरी सिक्योरिटी गा लो कोई पता नहीं तुहाडे कोल नस जाए इन्हां खतरा ए सी जे किसे छड़ दिता यूसुफ नू तरस खा के बाबा कोल चला गया साडा की बनेगा बाबा कोल चला गया ते बाबा कहणगे इन्हां मैनू वाकई धोखा दिता सी अल्लाह अकबर अल्लाह हजरत यकूब अले हजरत यूसुफ अले सलाम नू जदों ना बेड़ियां मारियां ते भरा जुदा होण लगे यूसुफ अले सलाम तो ते यूसुफ अले सलाम कहिंदे ने ए मेरे वीरो आखरी बारी गल ते सुन लवो ना मेरा पैगाम ते बाबा नू दे दिया जे खरे जिंदगी ने दोबारा वफा करनी है के नहीं करनी दोबारा मिलना है के नहीं मिलना दोबारा शक्ल एक दूसरे दियां वेखनिया ने के नहीं वेखनिया ऐ मेरे भाइयो मेरे बाबा नू जा करके मेरा सलाम आखिया जे बाबा नू सलाम किया जे इन्हां कितों सलाम देना सी इन्हां कितों पैगाम देना सी इते खसत दे मारे सन इते खसत दे जले हुए सन अल्लाह अकबर अल्लाह हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम नू ले जा रहे ने काफले वाले चलदियां चलदियां रस्ते दे अंदर एक जगह ते बड़ा ओडा लिया काफले वालियां ते जिहड़ा काफले दा सरदार है ना ए दौड़ कर के आया यूसुफ अलैहिस्सलाम दे कोल ते आ करके कहंदा ऐ बच्चे गल दस ना तू किस खानदान विचों है तू सोना ही बड़ा है तू खूबसूरत ही बड़ा है तेरा शजरा है नसब की है हजरत यूसुफ दस देने ऐ पूछण वाले आ मेरा बाबा यकूब अल्लाह दा नबी है और मेरे बाबा दा जो बाबा है मेरा दादा वह भी अल्लाह दा नबी है मेरा परदादा इब्राहिम भी अल्लाह दा नबी है अल्लाह अकबर अल्लाह ते ये जड़ा काफले दा सरदार है ये कहिंदा बच्चा बड़ा कीमती है अल्लाह अकबर अल्लाह हजरत दे जीवकार कहिंदा मैनूं फायदा बड़ा देगा चलदियां चलदियां चले गए मिस्र दियां मंडियां दे अंदर मिस्र दी मंडी लग गई ए ओ मंडी जिस मंडी दे अंदर माल भी विकदा है ते ओ बच्चे भी विकदे ने नौजवान भी विकदे ने औरतां भी विकदियां ने अल्लाह अकबर अल्लाह ते जनाब सारा मिस्र आया है इस मंडी दे अंदर खरीदो फरोख्त करन वास्ते अल्लाह अकबर अल्लाह ते जेड़ा मिस्र दा एक जनाब सरदार है एक रईस एक जनाब चौधरी जे सरदार ते नंबरदार बंदा है ओ भी आया इस मंडी दे अंदर अल्लाह अकबर ते लोग वेखदे जा रहे ने लोग वेखदे जा रहे ने ए कीमत इन्नी मंगदा है लोग कीमत सुन के परेशान हो जांदे ने लेकिन चांदे ने यूसुफ नू खरीद लईए जो कीमतां वेखदे ने ते पिछे हट जांदे ने अल्लाह अकबर अल्लाह दे जड़ा अमीर बंदा नू अजीज़े मिस्र दे नाम तो मुफसरीन ने लिखिया है ए अजीज़े मिस्र आ गया ना त्याग करके कहिंदा है ओ दासें दा कितना पैसा लेना है किन्ने पैसे लेने मुफसरीन लिखदे ने बाद मुफसरीन कहिंदे ने सोने दे नाल तोल के इस ताजर ने यूसुफ नू वेचिया ना कोई कहिंदे ने चांदी दे बराबर तोल के अल गरज बड़ी पारी कीमत अंदर यूसुफ ने सलाम नू सेल कर दिता इस ताजर ने ते जिन्हें खरीदिया है ए मिस्र दा जनाब चौधरी दे नंबरदार है अजीज है मिस्र दा अल्लाह अकबर अल्लाह ते एदे कोल औलाद कोई नहीं एदे कोल अल्लाह ने नू औलाद नहीं अदा कीती अल्लाह अकबर ते ए अपनी बीवी नू कहिंदा है ऐ मेरी बीवी गल सुनना बच्चा बड़ा खूबसूरत है एते गुलाम लगता ही नहीं दा एते शहजादा लगता है एते बड़ा चौधरी ते नवाब लगता है अल्लाह अकबर ते इंज करने आ बीवी गल सुन इनू अपना सी गुलाम अपना गुलाम नहीं बल्कि
बेटा बना लवांगे। अल्लाह अकबर अल्लाह खदरात जीवा कर। चलदियां चलदियां हजरत यूसुफ अलैहि सलाम रहन लग पे अजीज मिस्र दे घर अंदर। अल्लाह अकबर ते नबी यूसुफ अलैहि सलाम हुसैन भी बड़े ने ते अखलाक भी बड़ा आला है क्योंकि नबी दे बेटे ने नबी जादे ने। अल्लाह अकबर आदतां बड़ियां प्यारियां ने जेड़ा भी काम दसदे ने बड़े अहसन अंदाज नाल करके अगे रख छड़दे ने। जेड़ी भी कोई जिम्मेदारी सौंपदे ने बड़े आसन तरीके नाल जिम्मेदारी निभादे ने। अल्लाह अकबर अल्लाह दे जड़ा जीजे मिसरे ना इन्हे क्या ये जड़ा बच्चा है ना ये बड़ा कीमती बच्चा लगता है। इन्हें को बिजनेस कीता को कारोबार कीता उस कारोबार अंदर हजरत यूसुफ अलैहि सलाम नू सारा कारोबार सौंप दिता। अल्लाह अकबर अल्लाह नाले सैयदना यूसुफ अलैहि सलाम इन्हे दे घर अंदर रहिंदे ने नाले कारोबार की जिम्मेदारी हजरत यूसुफ अलैहि सलाम दी। अल्लाह अकबर उधरों मंजिलां जवानी दियां चढ़ दे पैने। अल्लाह अकबर अल्लाह ते उधरों अल्लाह रब्बुल इज्जत दियां रहमतां होण लगियां यूसुफ अलैहि सलाम ते। अल्लाह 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 पाक ने यूसुफ अलैहि सलाम नूं वेख्या जे किवें जत्तां बागी जियां इधरों जवानी दियां मंजिलां तय करदे जा रहे ने यूसुफ अलैहि सलाम ते जिहड़ी अज़ीज़े मिस्र दी बीवी है ना। अल्लाह अकबर ए भी नौजवान है ते बड़ी खूबसूरत है अज़ीज़ अज़ीज़े मिस्र है और बड़ा चौधरी ते नवाब है ओदी बीवी बड़ी खूबसूरत ते नौजवान है। अल्लाह ने औलाद नहीं अदा की थी ए जड़ी बीवी है एदा यूसुफ ते मन जड़ा है खराब होना शुरू हो गया। ए अपनी जना मुहब्बत अंदर यूसुफ नु वरगलाना जांदी है कई जनाब तरीकियां नु तरीके कई तरीके लगा दिए कि यूसुफ मेरे वल माहिल हो जाए यूसुफ मेरे वल वेखे यूसुफ मेरे नाल गलबात करे। तो यूसुफ अलैहि सलाम अल्लाह दे नबी दे बेटे ने तो यूसुफ पैगंबर वेखदे नहीं इहदे जाल अंदर नहीं फसदे। अल्लाह अकबर अल्लाह अलगर्ज करदियां करदियां एक दिन एक सौरत ने पलान बना लिया मुकम्मल प्रोपेगंडा तैयार कर लिया मुकम्मल एक स्केच बना के यूसुफ अलैहि सलाम दी यूसुफ अलैहि सलाम नूं अपने वल माहिल करना चाहती है। अल्लाह अकबर अल्लाह इन्हें की कीता अल्लाह दा कुरान कहिंदा है एक इन्हें दरवाजे बंद करने शुरू कर दिते यूसुफ अलैहि सलाम नूं कहिंदी है ए यूसुफ इधर आ गल सुनना चूंकि यूसुफ अलैहि सलाम उन्हां दे गुलाम सन गल ते सुननी सी कहिंदे मेरे नाल आ कमरे दे अंदर कम है तेरे नाल अंदर लै गई कमरे दे अंदर नाले कमरे दे अंदर ले जा रही है नाले दरवाजे बंद कर दी जा रही है। अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह दा कुरान कहिंदा है फरमाया दरवाजे बंद कर दी जा रही है दरवाजे बंद कर दी जा रही है। अल्लाह अकबर अल्लाह ते एंड वाले कमरे दे अंदर जदों पहुंच गई अल्लाह अकबर ते कहिंदी यूसुफ अलैहि सलाम नूं ए यूसुफ मेरे वल तक हई तलक यूसुफ मेरे वल तक ना मेरी जवानी वेख मेरा शबाब वेख मेरी खूबसूरती वेखना। यूसुफ अलैहि सलाम नजर नहीं उठाते ऊपर नजर नहीं उठा करके देख दे। अल्लाह अकबर अल्लाह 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 कई मुफस्सरीन लिखते ने अल्लाह पाक ने यूसुफ अलैहि सलाम दे सामने बाबा यकूब की शक्ल कर दी। बाबा यकूब कहते ने यूसुफ जना दे करीब नहीं जाना ना मेरे बेटा ना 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 मेरे बेटा अंबिया दी सफेद चादर नू दाग ना लगावी। अल्लाह अकबर अल्लाह ए बार बार कह रही है यूसुफ अलैहि सलाम नू अजीज मिस्र दी बीवी हई तलक यूसुफ मेरा शबाब तक ना मेरी जवानी तक ना मेरे वल वेखना। हजरत यूसुफ अलैहि सलाम नहीं वेख दे अल्लाह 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 कल्ला वाला तर्जमानी कर दे कहे सुलेखा यूसुफ मियां सानू प्यार तो साडा
कहे यूसुफ गल सुन जुलेखा सानू प्यार अल्लाह कहे जुलेखा यूसुफ मियां तेरे दंद चंबे दियां कलियां कहे यूसुफ इंज दियां कलियां कई विच खाक दरलियां अल्लाह अकबर अल्लाह कहंदी यूसुफ हई तलक यूसुफ मेरे वल तक ना यूसुफ अलैहिस्सलाम तक दे नहीं यूसुफ अलैहिस्सलाम नजरां नहीं उठा करके वेख दे अल्लाह अकबर अल्लाह ते दिल अंदर ख्याल आंदे अल्लाह जावां ते केड़े पासे जावां अल्लाह सामने वेखना ते इमाम दा खतरा है इधर वेखना ते ताले लगे हुए ने अल्लाह किधर जावां की करां अल्लाह पाक ने यूसुफ अलैहिस्सलाम दे दिल अंदर एक गल डाल दिती ऐ यूसुफ ऐ यूसुफ इस बुराई नू छड़ के दौड़ना तेरा गम ताले खोलना मैं रब दा गम है अल्लाह अकबर अल्लाह यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इंज करके दौड़ना शुरू कर दिता दौड़ना शुरू कर दिता जिदो इस अजीज मिस्र दी बीवी जुलेखा ने वेखिया यूसुफ मेरे हथों निकलदा पिया इन्हे जल्दी जल्दी भज के तो यूसुफ अलैहिस्सलाम दे कुत्ते नू हथ पाया पिछों यूसुफ अलैहिस्सलाम इन्ना तेज दौड़े जेड़ा कुर्ता जुलेखा दे हथ अंदर आया वह हथ अंदर ही रह गया कुर्ता फट गया अल्लाह अकबर अल्लाह यूसुफ अलैहिस्सलाम दौड़ते जा रहे ने ते दरवाजे खुलते जा रहे ने लाक टुटते जा रहे ने अल्लाह अकबर अल्लाह जो दरवाजे ते आखरी दरवाजे ते पहुंचना सामने वेखिया अजीजे मिसर खड़ा है उस जनाब जुलेखा दा खामद खड़ा है अल्लाह अकबर अल्लाह ते जुलेखा भी पीछे पीछे आ ते जो वेखिया खामद सामने खड़ा है ते खड़े खामद नूं वेख करके कहिंदी है ऐ अजीजे मिसर लै गया सी मैनू तेरा गुलाम लै गया सी तेरा गुलाम मैनू मेरी इज्जत ते हमला करन लगा सी अबेख मैं मसे बचियां इहदे कोलों अल्लाह अकबर अल्लाह ते ए जिहड़ा अज़ीज़े मिस्र भी बड़ा सियाणा बंदा सी ए कहिंदा औरतां दे मकर बड़े वड्डे होया करदे ने लिहाजा चुप कर कोई मसला नहीं अपना गुलाम है तेरी कोई चाल होएगी मैनू नहीं लगदा यूसुफ इंज दा है अल्लाह अकबर अल्लाह लिहाजा खैर ए मामला चल पिया ए जिहड़ी अज़ीज़े मिस्र दी बीवी है ना ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਯੂਸਫ ਏ ਇਹਨੇ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਏ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਆ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਸੈਯਦਨਾ ਯੂਸਫ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਬਚਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਸ ਬੁਰਾਈ ਦੇ ਜੰਜਾਲ ਚੋਂ ਕਿਵੇਂ ਕੱਢਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਬਾ ਕੁਰਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰ ਜਾਏ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਇਜ਼ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਿਸਰ ਦੇ ਕਬੀਲੇ ਦਾ ਬੰਦਾ ਸੀ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਬੰਦਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਇਹਨੇ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਪੇਸ਼ ਆਇਆ ਹੈ ਇਹ ਦੌੜਦਾ ਦੌੜਦਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਿਸਰ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ ਆ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀਜੇ ਮਿਸਰ ਗੱਲ ਸੁਣਨਾ ਜੇ ਤੱਕ ਕਮੀਜ਼ ਯੂਸਫ ਦੀ ਅੱਗੋਂ ਫਟੀਏ ਫਿਰ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਿਸਰ ਜੀ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਬੀਵੀ ਸੱਚੀ ਹੋਏਗੀ ਯੂਸਫ ਮਾਦੱਲਾ ਝੂਠਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨੇ ਖਿੱਚਾ ਦਾਣੀ ਅੰਦਰ ਅਗਰ ਇਹਨੇ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਯੂਸਫ ਨੇ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਕਮੀਜ਼ ਅੱਗੋਂ ਫਟਣ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਤਰਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜੇ ਅਗਰ ਇਹ ਭੱਜਿਆ ਏ ਇਹਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਹਮਲਾ ਜ਼ੁਲੈਖਾ ਨੇ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਕਮੀਜ਼ ਪਿੱਛੋਂ ਫਟੀ ਹੋਏਗੀ अल्लाह अकबर अल्लाह ते जदों वेखिया ते कमीज यूसुफ अलैहि सलाम दी पिछों फटी सी अल्लाह अकबर अल्लाह पता लग गया अजीजे मिस्र नूं भी पता लग गया ते इस समझदार बंदे नूं भी पता लग गया कि सच्चे यूसुफ अलैहि सलाम ने लेकिन अपनी इज्जत बचाम दी खातर इन्होंने की कीता इन्होंने यूसुफ अलैहि सलाम नूं जेल अंदर डालन दा प्रोग्राम बना लिया अल्लाह अकबर अल्लाह खतरा
दे जीवा घर। ए जदों गल चलदी चलदी अजीजे मिस्र दे घर विचों बाहर निकली ते पूरे शहर अंदर फैल गई गल के अजीजे मिस्र दी जड़ी बीवी है वो अपने गुलाम ते बेईमान हो गई है। वेखो कितनी घटिया औरत है जड़ी अपने गुलाम ते बेईमान हो गई है। अल्लाह अकबर अल्लाह। ते जदों गल पूरे शहर अंदर फैल गई सारियां औरतां नूं पता लग गया इस औरत दी जुलैखा दी बड़ी बेइज्जती होई। इहने की किया? इहने किया एक दिन इहने खाने दा बंदोबस्त कीता। ओह सारियां औरतां नूं बुलाया, सारियां औरतां नूं खाने ते बुला के दावत दित्ती ते दावत अंदर बुला करके कहिंदी ऐ ऐ औरतो गल सुनो, ऐ मेरी सहेलियो गल सुनो ना, ऐ मेरी सहेलियो तुसी कहिंदियां जे गुलाम ते फरेफता हो गई है, गुलाम ते बेईमान हो गई है। आ वेखिया जे मैं तुहाडे सामने उस गुलाम नूं लिया करके पेश करांगी, वेख के फैसला तुसी करना है गुलाम है के शहजादा है, गुलाम है के जनाब अल्लाह दा नबी कितना खूबसूरत है, कितनी प्यारी शक्ल है। तुसी ते गुलाम कह के ताने मार दिया हो ना। अल्लाह अकबर। अल्लाह दा कुरान बयान कर दे इस औरत ने फल दे के इना औरतां नू एक जगह ते मखसूस जगह ते बिठा दिता। जदों मखसूस जगह ते औरतां बैठियां ते यूसुफ अलैहि सलाम नूं हुक्म दिता ए यूसुफ तुस कमरे चो निकल के उस कमरे अंदर जाना, इस रस्ते दे अंदरों लंघ के। अल्लाह अकबर अल्लाह। जदों यूसुफ अलैहि सलाम इत्थों गुजरे ना, इस रस्तियों गुजरे ना, सारियां औरतां यूसुफ वल वेखना शुरू कर देंदियां ने। इन्हां दे हत्थां दे अंदर फल ने, हत्थां दे अंदर छुरियां ने, फल कटदियां कटदियां अपने हथ कट बैठी। अल्लाह अकबर अल्लाह। हुस्ने यूसुफ वेख के जो ही वेखिया ते वेख करके बेसाखता सारियां जबान विचों कहिंदियां ने एते गुलाम नहीं लगदा, बल्कि एते बशर नहीं लगदा, एते कोई फरिश्ता लगदा है, एते कोई रूहानी शख्सियत लगदी है, इन्ना खूबसूरत ते असी कोई इंसान नहीं वेखिया। अल्लाह अकबर अल्लाह। हुण की होया? अगे कली जुलैखा यूसुफ दे पिछे सी, हुण सारे मिस्र दियां औरतां यूसुफ दियां दीवानियां बन गईयां और ए कोशिश करन लग पईयां यूसुफ अलैहि सलाम नूं अपने जाल अंदर फंसाया जाए। अल्लाह अकबर। तो हजरत यूसुफ अलैहि सलाम ने इस मुश्किल तरीन हालात अंदर की कीता? हजरत यूसुफ अलैहि सलाम कहिंदे ने अल्लाह सुनिया मैनू बुराई तो बचाया, अल्लाह मैनू जना तो बचाया, अल्लाह मैनू गुनाह तो बचाया, अल्लाह सुनिया ऐस औरतां दे चंगल चो भी मैनू बचा दे, अल्लाह इंज दी जिंदगी नालो मैनू जेल चंगी है, अल्लाह मैनू जेल अंदर ही जे अल्लाह डाल दे, अल्लाह मैनू जेल अंदर जाना मंजूर है। लेकिन इन्हां औरतां दी गल मनना नहीं मन मंजूर। अल्लाह अकबर अल्लाह। खतरा दे जीवाकार इथों मैसेज मिलदा नेकां दियां औलादां बुरे काम नहीं करिया करदियां, चंगे बंदियां दी औलाद बुरे ते गंदे काम नहीं करिया करदी। नौजवानों गुनाह करन तो पहले, कोई ऐसा काम करन तो पहले जिदे नाल मां प्यो दी बेइज्जती हुंदी होए, अपने जना मां प्यो दी इज्जत दा ख्याल कर लिया करो। आ वेखो ना नौजवान किन्ना खूबसूरत है, नौजवान भी है, जवानी भी अल्लाह ने अता कीती है, हुसन भी अता कीता, मौका भी मिल गया, लेकिन अल्लाह पाक दे कोलों डर के नहीं। हजरत यूसुफ अलैहि सलाम अल्लाह दी हद नूं क्रॉस नहीं कीता। अल्लाह अकबर। ते जेल अंदर जाना गवारा कर लिया, जना दे करीब नहीं गए, गलत काम दे नजदीक नहीं गए यूसुफ अलैहि सलाम, जेल अंदर जाना गवारा कर लिए। अल्लाह अकबर अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यूसुफ अलैहि सलाम नू इन्हां औरतां दे चंगल चो बचा के, अल्लाह पाक ने चूंकि यूसुफ अलैहि सलाम ने खुद किया अल्लाह तू मैनू जेल अंदर भेज दे, मैं जेल अंदर चला जावांगा लेकिन इन्हां औरतां दे कोल रहना गवारा नहीं करांगा, क्योंकि ये औरतां दे ज़हन ही खराब ने, इन्हां दी सोच ही गलत है। अल्लाह अकबर। फिर हजरत यूसुफ
السلام نو بغیر کسے گناہ تو بغیر کسے وجہ تو اپنا جرم چھپان دی خاطر جیل دیاں سلاخاں در بند کر دیتا گیا۔ انشاءاللہ تعالی اے تو پھر اگلا جمعہ انشاءاللہ سٹارٹ کران گے یوسف علیہ السلام کنی دیر جیل اندر رہے، کیویں کیویں جیل دے ایام گزرے، اور جیل اندر کیویں جیل جو یوسف علیہ السلام باہر آئے اور باہر آگے عزیز مصر بنے، اور اللہ پاک نے کیویں یوسف علیہ السلام دے عزیز مصر بنن تو بعد یوسف علیہ السلام دے جناب دروازے تے فقیر بنا کے انہاں دے پائیاں نو بھیجیا، اور پائیاں نو جدو دسیا تے پائی بڑے حیران تے پریشان ہو گئے اور منتاں ترلے کرن لگ پئے، اے عزیز مصر ہن کتے ساڈے کول بدلہ نہ لے لوے۔ تے حضرت یوسف علیہ السلام نے انہاں ساریاں بھراواں نو پہلے لفظ اندر ہی معاف کر دتا، پہلی صورت اندر ہی ذرا بھی نہیں کیا، کوئی تڑی نہیں لائی، کوئی انہاں نو ڈراوا نہیں ماریا کہ سدھیاں گھروں لمیاں پالو ہنے بدلہ لے لینے ہیں، نہیں انج نہیں کیتا، بلکہ کیا میرے بھائیو تسی اودو غلطی سے سی تانوں شیطان نے بہکا دیتا، لہذا میں تانوں کوئی بھی گل نہیں جتلاواں گا، ہاں میں تہاڈا بھائی یوسف اوہی ہاں جنوں تسی کنویں اندر سٹیا سی، لیکن میں ہن او گل دوبارہ تہاڈے اگے کرنی اس وجہ تو نہیں کہ میں تانوں معاف کر دیتا ہے، اللہ اگے دعا بھی کرنا کہ اللہ بھی تانوں معاف کر دے۔ انشاءاللہ اگلے جمعہ اندر واقعہ مکمل ہو جائے گا، اللہ پاک کی دعا ہے اللہ تعالی سانو سن سنا کے عمل دی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک سانو صحیح معنی پکے سچے سچے مسلمان بنائے۔ وآخر دعوانا الحمد